हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ सर्दी खांसी कफ के लिए एक असरदार काढ़ा, जिसके लिए हम यहाँ पे हल्दी ले रहे हैं और यहाँ पे हमने सिनेमन लिया है, जो ये ग्राइंड पाउडर है दालचीनी का, और यहाँ पे एक लौंग, एक काली मिर्च हमने यहाँ पे चूर लिया है, इसको सांडसी की मदद से छन्नी लिए। 1 इंच अदरक का मैंने ग्राइंड कर लिया है और मैंने ये पूरा 1 कप भर के पानी लिया था, तो ये पानी मैंने इसमें डाल दिया है। अब मुझे इसमें मैं थोड़ा गैस का फ्लेम बढ़ा दूंगी। अब मैं इसमें सबसे पहले डालूंगी इतनी हल्दी, ये हमारा 1 लौंग और काली मिर्च जिसको मैंने चूरा कर लिया था, और यहाँ पे अदरक, थोड़ा सा मैं यहाँ पे, बस इतनी ही मात्रा में मैं यहाँ पे दालचीनी लूँगी। अब मैं इसको थोड़ा मीडियम फ्लेम रखूँगी। इसको 10 मिनट तक मैं उबाल आने दूँगी, जब तक कि ये अच्छे से उबाल नहीं आ जाता। तब तक हमें इसको नहीं निकालना है, और ये आपको सुबह पहले खाली पेट ही लेना है। आप पहले ब्रश करें उसके बाद ये पिए, ऐसा नहीं करना है। आपको सबसे पहले ये पीना है, उसी के बाद आपको ब्रश करना है। तो इसके खाने के बाद आप आधे घंटे तक कुछ भी ना पिए, इसको थोड़ा पेट में रहने दें। आप डेली इसका नियमित सेवन करने से आपको इसके अनेक लाभ होंगे। सिर दर्द, पेट दर्द और कफ, खांसी, सर्दी, सब में आपको आराम देखने को मिलेगा। जैसा आप देख रहे हैं इसमें उबाल आ रही है, मैंने मीडियम ही फ्लेम रखा है। इसको उबाल आने दे भी। इसको उबाला है हमें 2 मिनट हो गए हैं, 6-7 मिनट और हमें वेट करना है, जब तक कि ये पूरा 1 कप पानी आधा कप ना बचे। अब हमने गैस बंद कर दी है और ये देख सकते हैं 10 मिनट हो गए थे, तो मैंने ये बंद कर दिया है। ये ठंडा होने के लिए मैंने रख दिया है। ये 1 कप से आधा ही कप बचा है, ये हमारा यहाँ तक था। और ये एक बात मैं आपको बताना चाहूँगी कि आप भी अमेज़ोन से ऑर्डर कर सकते हैं। ये मैंने अमेज़ोन से ऑर्डर किया था, ये काफ़ी लंबा समय तक चलता है। मुझे एटलीस्ट 3 से 4 महीने हो गए हैं, बट ये काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में आता है, तो ये ख़राब भी नहीं होता है। इसकी कोई एक्सपायरी डेट भी नहीं होती, क्योंकि ये दालचीनी है। तो अभी ये ठंडा होने के बाद हम इसको छान लेंगे। आप देख सकते हैं ये हमने छान लिया है। अब हम इसे पी सकते हैं, लेकिन एक बात का ध्यान रहे, आपको इसमें शुगर वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करना है। अगर आप चाहें तो टेस्ट के लिए आप 1 चम्मच हनी का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसको बिल्कुल ठंडा होने पर, थोड़ा कुनकुना रहे तब। आपको मेरा ये वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मेरे चैनल पर आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।